हेलो बच्चों। तो बच्चों देखो, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होंगे हमारे खिलौने हैं ये बच्चों। और देखो, ये सभी हमको रिपेयर करने होंगे, क्योंकि इनसे हम अपना काम करते थे ना बच्चों। तो ये खराब हो गए हैं, अब इनको हम रिपेयर करेंगे, रिपेयर। चलो, तो आप देखते जाओ, हम इनको रिपेयर करते जाएंगे। चलो फटाफट से काम चालू करते हैं, सभी गाड़ियों को अच्छे से लगाएंगे और बढ़िया से। चलो तो बच्चों, चालू करते हैं हम इसको लगाने के लिए। तो चलो बच्चों, जल्दी से इनको रिपेयर करते हैं। चलो फटाफट से। ये देखो, वाह, यहाँ पर पहले इसको रिपेयर करेंगे। ये देखो, ये जेसीबी है और इसको यहाँ पर ऐसे लगाना होगा हमको। ये देखो, वाह, ये जेसीबी हमारी जुड़ गई बच्चों। तो देखो बच्चों, हमारे पास एक रिपेयर हुआ। और चलो अब दूसरे को रिपेयर करेंगे। ये देखो, ये क्या, ये वाली गाड़ी है यहाँ पर। और देखो, इसके पीछे का लगाएंगे जिसमें मसाला बनता है। ये देखो, वाह, यहाँ पर तो बच्चों हमने इसको भी लगा दिया। बहुत सुंदर, हमारी दूसरी गाड़ी भी रिपेयर हो गई। चलो बच्चों, अब तीसरी गाड़ी को रिपेयर करेंगे फटाफट से। ये देखो, वाह, एक और जेसीबी। और यहाँ पर इसको जेसीबी को जोड़ेंगे। ये देखो, वाह, हमने इसको भी जोड़ दिया। ये देखो, वाह। तो बच्चों ये देखो, ये वाली जेसीबी हमने रिपेयर कर दी। अब इनसे हम दोबारा काम कर सकते हैं। ये देखो, तीसरी वाली भी रिपेयर हो गई। चलो अब करेंगे चौथी रिपेयर। चौथी को रिपेयर करते हैं। ये देखो, यहाँ पर, अरे ये क्या है, इसके तो बच्चों टायर नहीं है। चलो इसको अलग रखेंगे, क्योंकि इसके टायर लाने होंगे अभी हमको। चलो इसको यहाँ पर रख देंगे। तो बच्चों ये देखो, इसको जोड़ेंगे। वाह, यहाँ पर इसको जोड़ेंगे। ये देखो, सभी खिलौने काम के हो गए बच्चों। ये देखो, ये हमारा चौथा वाला। बहुत बढ़िया। चलो अब हमको पांचवा जोड़ना होगा। ये क्या, ये जेसीबी है बच्चों। चलो इसको भी जोड़ेंगे, बड़ी वाली जेसीबी है ये तो बच्चों। चलो फटाफट से इसको जोड़ेंगे। ये देखो, वाह, हमने इसको भी जोड़ दिया बच्चों। ये देखो, क्या बात है। चलो ये देखो बच्चों, पांचवी जेसीबी रिपेयर हो गई हमारी। चलो अब करते हैं छठी को। ये देखो, अरे ये तो सही है। ये देखो, ट्रक है, ये तो ट्रक है बच्चों। चलो इसको रखेंगे। ये कौन सा ट्रक है हमारा, छठा ट्रक। बहुत बढ़िया। चलो आप करेंगे इस वाले को। ये देखो, यहाँ पर देखते जाएंगे हम बच्चों, इसको जोड़ेंगे। वाह बच्चों, ये देखो, हमारे ज्यादातर सभी खिलौने रिपेयर हो चुके हैं। ये देखो, ये वाला खिलौना हम अब, ये देखो, रिपेयर हो गया हमारा। ये है हमारी सातवीं गाड़ी। बहुत बढ़िया। तो बच्चों ये देखो, ये क्या है, ये भी देखो जेसीबी है कोई। चलो इसको भी यहाँ पर हम रिपेयर करते हैं। ये देखो, इस वाले में ये वाली लगेगी बच्चों। बहुत बढ़िया। ये देखो, वाह, ये कौन सी है, आठवीं। बहुत बढ़िया। और देखो, ये क्या, नौवां। अब हमारे सभी खिलौने रिपेयर हो चुके हैं। अब बच्चों इनसे हम अपना दोबारा काम चालू कर सकते हैं। बहुत बढ़िया। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। आज हमारे खिलौने रिपेयर हो गए और कल हम इनसे वीडियो बनाएंगे। तो बाय बच्चों, अगली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।